दोस्तों बात करते हैं कोफारेस्ट एलएस जूनियर सस्पेंशन के बारे में। इस सस्पेंशन के अंदर लीवोसल्बूटामोल, एम्ब्रोक्सोल और गुआफेंसिन आता है। दोस्तों ये सिरप छोटे बच्चों में कफ यानी खांसी होने पर यूज ली जाती है। इस सिरप का यूज मुख्यतः मलगम वाली खांसी के लिए किया जाता है। ये सिरप नाक, श्वास नली और फेफड़ों में जमे हुए मलगम को पतला करती है, जिससे वो आसानी से बाहर आ सकता है। तो दोस्तों ऐसे ही दवाएं संबंधित छोटी और महत्वपूर्ण जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें।